إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشیں پیاری مائیں اور بہنیں شریعت اسلامیہ میں سب سے زیادہ اگر کسی چیز کو اہمیت حاصل ہے تو وہ توحید کو حاصل ہے توحید کے بعد بدنی عبادات میں سب سے زیادہ اہمیت نماز کو حاصل ہے اور مالی عبادات میں سب سے زیادہ اگر کسی کو اہمیت حاصل ہے تو زکاة کو ہے اور اس کے بعد پھر روزہ ہے پھر حج ہے یہ اسلام کی پانچ بنیادیں ہیں پانچ پلرز ہیں انہی پانچ پلرز کے اوپر پورے دین و شریعت اور اسلام کی عمارت قائم ہے کھڑی ہے ظاہر ہے کہ اگر ان بنیادوں میں سے ان پلرز میں سے کوئی ایک پلر کو توڑ دیا جائے کمزور کر دیا جائے تو پوری کی پوری عمارت ماریز خطر میں رہے گی کبھی بھی وہ گر سکتی ہے کبھی بھی اس سے تباہی آ سکتی ہے آج کے اس خطبہ جمعہ میں اسلام کے اس تیسرے پلر یعنی زکوٰۃ کے تعلق سے چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہ رہا ہوں زکوٰۃ شریعت کے اندر اتنی اہمیت اس کو حاصل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر ایک دو مرتبہ نہیں دس بیس مرتبہ نہیں 82 مرتبہ 82 ٹائمز یہ فرمایا وآتوا الزکاۃ کہ لوگوں زکوٰۃ ادا کرو زکوٰۃ نکالو ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کسی بات کا حکم صرف ایک مرتبہ دے دے ایک مرتبہ کہہ دے کہ یہ کرو تو اس کا کرنا ہمارے اوپر ضروری ہو جاتا ہے لیکن اگر اللہ تبارک و تعالی ایک بات کو ایک حکم کو 82 مرتبہ وہ کہہ رہا ہے اس کا مطلب وہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے بلکہ وہ نہایت ہی اہمیت والا اور غیر معمولی چیز ہے وہ زکوٰۃ
ये हर साहबे निसाब शख्स के ऊपर फर्ज है। जो शख्स साहबे निसाब होते हुए अपने माल की जकात नहीं निकालता है, कुरान के अंदर हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बड़ी ही हैबतनाक, खौफनाक और दिल दहला देने वाली वईदें आई हैं। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह बुखारी शरीफ किताब ज़का के अंदर एक हदीस बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन आताहुल्लाहु मालन फलम युद्दी ज़कातहु मुस्तिल लहु मालहु यौम अल क़ियामति शुजाअन अक़रा लहु ज़बीबतान يطوقه يوم القيامة يأخذ بلهزمتيه يعني بشدقيه ثم يقول أنا مالك وأنا كنزك ثم تلا هذه الآية ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله। حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس شخص کو مال دیا ہے دولت دی ہے من آتاه الله مالا جس کو مال دیا ہے फलम युवती जकात हो वो अपने उस माल से जकात नहीं निकालता है, अंजाम क्या होगा, मुस्तिल लहू मालहू यौम अल कियामति शुजाअन अक्रा, वो माल वो रुपया वो पैसा वो सोना वो चांदी वो जेवरात वो तमाम की तमाम चीजें कल कयामत के दिन एक गंजे सांप की शक्ल अख्तियार कर लेगा। जो बैंकों में पैसे सैद सैद करके रखे हुए हैं, तिजोरियों में जेवरात सोने चांदी रखे हुए हैं और लोग उसकी जकात नहीं निकाल रहे, कयामत के दिन ये सारी दौलत के सारी खबरें गंजे सांप की शक्ल अख्तियार कर लेगा। युतवक्हु यौमल कियामा और अल्लाह उस गंजे सांप को गले का तौब पहना देगा, जैसे दुनिया में लोग हार पहनते हैं, नेकलेस पहनते हैं, माला पहनते हैं फूलों का, ऐसे ही ये गंजे सांप का माला पहनाया जाएगा कयामत के दिन। और या खुदू बिलिह जमतई लहू जबी बता उस गंजे सांप की दो जबाने होंगी, दो मुंह वाला सांप होगा, एक मुंह वाला सांप आप लोग तो देखते ही होंगे, दो मुंह वाला सांप क्या करेगा, या खुदू बिलिह जिमतई ही वो गले में तौक पहना दिया जाएगा और वो अपने दोनों मुंह से अपने दो उस आदमी के दोनों जबड़ों को दोनों पाछों को चीरेगा काटेगा डसेगा अपना जहर उसके अंदर सरायत करेगा, बोलेगा यकूल अना मालू कवाना कंजर मैं ही तेरा मालू, बैंकों में रखते थे तिजोरियों में सैद सैद करके रखते थे, अना कंजू का मैं ही तेरा खजाना हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह हदीस बयान करने के बाद यह आयत करीमा तिलावत फरमाई, वला यहसबन الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله, अल्लाह ने जिन्हें अपना फजल दे रखा है, फजल मीन्स माल दे रखा है और उस माल के ऊपर सांप बन करके बैठे हुए हैं, अल्लाह की राह में खर्च नहीं कर रहे हैं, वला यहसबन الذين يبخلون बखीली कर रहे हैं, उनकी ये बखीली करने वाले लोग ये न सोचें, ये गौर न करें, ये ख्याल न करें, ये गुमान न करें, ये बखीली उनके लिए बेहतर है, बल हुआ शर लहुम इंतहाई बदतर है बकरियों के लिए। सयुतवक्हु यौमल क़ियामा क़यामत के दिन तौब पहनाया जाएगा गंजे सांप की शक्ल में। यह हदीस ज़कात ना निकालने वाले, ज़कात अदा ना करने वाले, बखीली करने वाले आदमी को चौंका देने के लिए काफी है, उसके बदन को दहला देने के लिए काफी है। और बंदा बोलता है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत पे आदमी बोलता है, रसूलुल्लाह फरमाते हैं यकूल लअब्दु माली माली, बंदा बोलता मेरा माल मेरी दुकान मेरी तिजोरी मेरा खजाना मेरा प्लॉट, बंदा बोलता है, रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं इन्नमा लहु मिन माली तलाक, इन्नमा लफ्ज इन्नमा जानते हैं, इन्नमा का मतलब महज के होता है, सिर्फ और सिर्फ के होता है, जैसे इन्नमा अना बशर मैं सिर्फ एक इंसान, इंसान के अलावा कुछ नहीं हूं मैं, इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह मस्जिदों की तामीर सिर्फ वही लोग करते हैं, सिर्फ दूसरे लोग नहीं करते हैं, कौन मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह और यौम आखिर पर ईमान, वो मस्जिदों की तामीर करते हैं, वो मस्जिदों की तौसीह करते हैं, वो मस्जिदों की देखभाल करते हैं, सिर्फ इन्नमा के अंदर इन्नमा के माने में सिर्फ आता है, वही लफ्ज आया हुआ है,
इन्नमस सदकातु लिल्फुकरा, ये जो सदका है, ये जो जकात है, ये जो सदकतुल फित्र है, ये उसकी 8 कैटेगरी बनाई गई है, ये सिर्फ उन्हीं में खर्च होना चाहिए, उसके अलावा कहीं और नहीं। इन्नमा का मतलब बता रहा है, माना बता रहा है कि सिर्फ इन्नमा, वही लफ्ज यहां आ रहा है, इन्नमा लहू मिन मालिह तलाक, बंदे का माल सिर्फ 3 ही चीज है, उसके अलावा कोई माल ही नहीं उसका है। माल क्या है बंदे का? मा अकल फअफना, जो खा लिया, खा करके हजम कर लिया, उसके बदन को लग गया, खून बन गया, गोश्त बन गया, ये उसका है। औ लबिसा फअबला, पहन लिया कपड़ा, पहन करके पुराना कर दिया, गर्मी से बच गया, धूप से बच गया, छांव से बच गया, ये उसका है। औ आता फतना, अल्लाह की राह में दे दिया, खर्च कर दिया, आखिरत के लिए जखीरा अंदोजी कर लिया है, बैंक सेविंग अकाउंट में चला गया है, मरने के बाद उसको फायदा पहुंचेगा। वमा सिवा ज़ालिक, इसके अलावा जो कुछ भी उसके पास है, पैसे की शक्ल में, बिल्डिंग की शक्ल में, जमीनों जायदाद की शक्ल में, सोने चांदी की शक्ल में, फहुवा ज़ाहिबुन, वो हाथ से निकल जाने वाला है, निकल जाएगा हाथ से, आंख बंद होगी, सब खत्म हो जाएगा। वतारिकुहु लिन्नास, लोगों के लिए छोड़ करके चला जाने वाला है। अब ये माल, ये दौलत, ये बंगला, ये गाड़ी, ये सारी प्रॉपर्टी, ये फितने की जड़ है, इख्तिलाफ की जड़ है, दुश्मनियों की जड़ है, लड़ाई झगड़े की जड़ है। देखो, देखते नहीं, बाप मर गया, चंद बच्चे उसके लड़ रहे हैं आपस में, बातचीत नहीं, इख्तिलाफ, दुश्मनियों पे दुश्मनियां, पूरा घर 70 साल एक एक रुपया सैंत करके घर खड़ा किया था, मरते ही पूरे घर को जो है बंटवारा हो गया, और बंटवारे के साथ साथ बास नालायक बच्चे होते हैं, उस घर को बेच देते हैं। कहा गया तो वह जाहिर उन सब खत्म हो जाने वाला है, सिर्फ 3 चीजें तुम्हारी हैं जो तुम्हारे साथ देने वाली, जो खा लिया तुम्हारे बदन को लग गया, जो पहन लिया फायदा पहुंच गया तुमको, जो आखिरत के लिए जखीरा अंदोजी कर दिया है, ये सिर्फ 3 चीजें, इसके अलावा कुछ नहीं है। आदमी खामखा बोलता है मेरा माल मेरी दुकान, और अल्लाह क्या फरमा रहा है, कह रहा तुम बोलते हो मेरा माल, अरे वो माल मेरा है, सब माल अल्लाह का है, वाजूहुम मिन मालिल्लाही अल्लज़ी आताकुम, तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च क्यों नहीं कर रहे हो, तुम्हारा माल है, अल्लाह फरमा रहा है मेरा माल है, मैंने तुमको दिया है। बंदा क्या सोचता है, कारोबार मैं कर रहा हूं, मेहनत मैं कर रहा हूं, मजदूरी मैं कर रहा हूं, दुकान मैं चला रहा हूं, अल्लाह बोलता है मेरा माल, दुकान खोल करके बैठो, कस्टमर कौन भेज रहा है, अल्लाह कस्टमर को भेजता है, कितने दुकानदार है कस्टमर नहीं आ रहे हैं, दुकान उनको बंद करनी पड़ रही है, कितने लोग हैं जो कारोबार करना चाह रहे हैं, कारोबार नहीं मिल रहा है, आप जो कारोबार कर रहे हैं अल्लाह आपको कारोबार दे रहा है, लेकिन समझ में नहीं आता है। और जरा गौर करो, बच्चा माँ के पेट में होता है, वहां रिस्क कौन पहुंचा रहा होता है, माँ बाप पहुंचा रहे होते हैं, कोई रिश्तेदार वहां माँ के पेट में रिस्क पहुंचा रहा होता है, अल्लाह रिस्क दे रहा होता है माँ के पेट में, वो खून जो हर महीने बाहर आ जाता है, अल्लाह उस खून को रोक करके एक नलके के जरिए से माँ के पेट में आपको रिस्क पहुंचा रहा होता है, मुंह के जरिए से वो रिस्क नहीं पहुंचाता, क्यों, ताकि ये बंदा कल बाहर दुनिया में आएगा, माँ के पेट से बाहर निकलेगा तो इसी जबान से मेरा नाम लेगा, मैं इसकी जबान को पहले ही गंदा क्यों कर दूं, वो खून गंदा होता है, नापाक खून होता है, इस वजह से नलके के जरिए से खून पहुंचाता है। और जब बच्चा बाहर निकलता है, एक रास्ता बंद कर दिया अल्लाह तबारक व तआला ने, दो रास्ते दूध की शक्ल में माँ के पिस्तान, माँ के सीने से दो रास्ता निकाल देता अल्लाह, मेरे बंदे मैंने तुम्हारे लिए एक रास्ता बंद किया, चल दो रास्ते, और बच्चा जब बड़ा हो जाता है 2-4 साल के बाद दूध छोड़ देता है, तो अल्लाह कहता है मेरे बंदे अब मैंने तुम्हारे हाथ पांव मजबूत कर दिए हैं, 4 रास्ते, 2 हाथ 2 पैर, 4 रास्ते मैंने तुमको बना दिए हैं, जा मेहनत कर, मजदूरी कर, मशक्कत कर, रिस्क लेना मेरा काम है। तो बंदा क्यों बोल जाता है, क्यों भूलता है बंदा कि मेरा माल मेरा, उसको अल्लाह की राह में खर्च करना चाहिए। और एक हदीस तो बहुत ही अजीब गरीब है, बुखारी शरीफ की रवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मा मिन यौमिन युस्बहु फीहि अल-इबाद इल्ला मलकान यंजिलान फयकूल अहदुहुमा अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफन वयकूल अल-आखर अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन सलफन। बुखारी की रवायत, रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कोई भी दिन ऐसा नहीं गुजरता, हर रोज बंदे की जो सुबह होती है, बंदा जब सो करके उठता है, हर रोज जब भी वो सो करके उठता है, 2 फरिश्ते नाजिल होते हैं, इल्ला मलकानी यंसिलान, 2 फरिश्ते नाजिल होते हैं,
एक फरिश्ता बोलता है, फयकूल अहदुहुमा, एक बोलता है, अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफन, ऐ अल्लाह तू खर्च करने वाले को उसका नेमुल बदल अता फरमा, खर्च करने वाले को जो तेरी राह में खर्च कर रहे हैं उनको डबल दे दे, एक का 10 दे दे, 70 दे दे, 700 गुना उसका भी ज्यादा, उससे भी डबल दे दे। ये दुआ कर रहा है, कौन कर रहे हैं? फरिश्ते, मासूम मखलूक कर रही है जो गुनाह नहीं करती है। बताओ मुसलमानों, फरिश्ते की दुआ कबूल होती कि नहीं होती है? फरिश्ते दुआ कर रहे हैं कि जो खर्च करे उसका नेमुल बदल अता फरमा। और दूसरा कहता है वयकुल आखर, दूसरा बोलता है अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफन, ऐ अल्लाह जो तेरी राह में खर्च नहीं कर रहे बकीले कर रहे हैं अल्लाह, तो उसके माल को तबाह बर्बाद कर दे। ये दुआ कौन कर रहा? मैं नहीं कर रहा, रसूलुल्लाह नहीं कर रहे, फरिश्ते कर रहे हैं ये दुआ, रोज आना करते हैं ये दुआ, ऐ अल्लाह जो बकीले कर रहे हैं, जो तेरे माल को तेरी राह में खर्च नहीं कर रहे हैं, ऐ अल्लाह उनके माल को तबाह बर्बाद कर दे। आदमी लाखों कमा रहा है, परेशान रहता है, बरकत नहीं हो रही है, क्यों? अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं कर रहा है वो, और अल्लाह ऐसे आदमी का माल तबाह बर्बाद कर देता, तरह तरह की बीमारियां दे देता है। इधर अल्लाह के रास्ते में नहीं खर्च करो, ये लो बीमारी लो, जाओ डॉक्टर के पास, डॉक्टर लाखों रुपए से कम बात नहीं करता। इधर 25-50 में छुटकारा मिल सकता था तुम्हें, जाओ डॉक्टर के पास, अब वहां लाखों देने पड़ेंगे। तरह तरह के हवादसात का शिकार बना देता है अल्लाह, ये हादसा लो, ये नुकसान लो, माल की तबाही लो, कारोबार और धंधा चौपट कर देता है। ऐसे नहीं दोगे तो ऐसे दो, ये अल्लाह की कारीगरी है, उसकी करिश्मा साजी है, और अल्लाह न जाने कैसे कैसे तरीकों से माल आदमी के बर्बाद करता, लाखों कमाता है लेकिन बरकत छीन लेता अल्लाह, और आदमी थोड़ा कमाता है लेकिन अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उसी के थोड़े से माल में इतनी बरकत दे देता है कि वो खुशहाल लेता है, कोई बीमारी नहीं, कोई परेशानी, कोई गम नहीं होता उसको, खुशहाल लेता है। और देखो बड़े बड़े लोगों को खूब कमाते हैं लेकिन जब देखो तो चेहरा मुरझाया हुआ, परेशान, टेंशन में, क्या हुआ? कारोबार नहीं चल रहा है, आमदनी नहीं हो रही है, खूब कमा रहे हैं लेकिन अल्लाह ने बरकत छीन लिया है, समझ में नहीं आता कि हमारी कमाई जा कहां रही है। ये फरिश्तों की दुआओं और बद्दुआओं का असर होता है, रोज आना, ये फरिश्ते नाजिल होते हैं। लिहाजा अल्लाह की राह में खर्च करने की जरूरत है, दिल खोल करके खर्च करने की जरूरत है, इसका इसमें हमारा ही फायदा है। साहबे किराम की पूरी तारीख उठा करके देख लीजिए कि साहबे किराम दिल खोल करके बेदरे खर्च करते थे, बेदर्दी के साथ खर्च करते थे, और जब भी कभी मौका आता वो लईता और लाल और टाल मटोल और पशो पेश का मुजाहरा नहीं करते थे। जब भी खर्च करने की बात आई, हर आदमी एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करता, मैं ज्यादा खर्च करूं, मैं ज्यादा खर्च करूं। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने हिजरत के सफर में मक्का से मदीना से सफर कर रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, 7 या 8 दिन का रास्ता है, 40,000 दिरहम लेकर के निकले हुए हैं, और 7 दिन के अंदर वो 35,000 दिरहम उन्होंने अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। और अबू बकर रजी अल्लाह तआला 7 दिन के अंदर 35,000 दिरहम खर्च कर दिया उन्होंने, और गज़वे तबूक के मौके से मशहूर हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब चंदे का ऐलान किया कि लोगों अल्लाह के लिए चंदा दो, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला खुश हो गए, मारे खुशी के फूले नहीं समा रहे हैं, खुशी खुशी घर दौड़ते हुए जा रहे हैं कि आज मैं अबू बकर से आगे बढ़ जाऊंगा, अबू बकर से सबकत कर ले जाऊंगा। देखो नेकियों में आगे बढ़ने की जरूरत है, नेकियों में एक दूसरे से मुसाबकत की जरूरत है, फलयतनाफसुल मुतनाफिसून। बाज लोग बोलते हैं नेकियों में दूसरों को मौका देना चाहिए, गलत है। दुनिया के कामों में आप ईसा की जो कुर्बानी कीजिए, नेकियों के काम में नहीं, आगे बढ़ने की जरूरत है नेकी के काम में। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने दौड़े दौड़े घर आए, पूरे घर के तमाम असासे को जो है इकट्ठा किया और उसके दो हिस्से कर दिया, एक हिस्सा ला करके रसूलुल्लाह के कदमों में निछावर कर दिया, अल्लाह के रसूल ये लीजिए, आए उमर तुमने अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ा है? कहा अल्लाह के रसूल जितना लेके आया हूं उतना छोड़ के आया हूं, आधा लेकर के आधा छोड़ करके आया हूं। पीछे पीछे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला को भी ला रहे हैं, तशरीफ ला रहे हैं, और जो कुछ था उनको पूरा घर उठा करके लेकर के चले आए। रसूलुल्लाह ने सवाल किया, अबू बकर मा बकैत लहुम, अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ करके आया है? क्या छोड़े हो अपने घर वालों के लिए?
मुसलमानों अगर ये सवाल हम आपसे करें कि अल्लाह की राह में कितना खर्च कर रहे हो और अपने घर वालों के लिए कितना खर्च कर रहे हो, आज आलम तो ये है रोज आना हजारों हजारों की तादाद में घर में राशन जा रहे हैं, तमाम दुनिया की तमाम जरूरतें जा रही है घर के अंदर, घर के अंदर अगर कुछ नहीं जा रहा है तो ईमान नहीं जा रहा है, तौहीद नहीं जा रही है, अच्छे अमाल नहीं जा रहे हैं, दीन नहीं जा रहा है, आज दीन यतीम हो चुका है, रोजाना हजारों लाखों रुपए का सामान घरों के अंदर जा रहा है लेकिन दीन नहीं जा रहा है, घरों से पैसे नहीं निकल रहे हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं हो रहे हैं। देखो यही सवाल रसूलुल्लाह कर रहे हैं, मां बकई तरह अबू बकर बताओ अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ करके आए, कहने लगे ऐ अल्लाह के रसूल अब कई तो लहुम अल्लाह व रसूलहु, मैं अपने घर के अंदर अल्लाह और उसके रसूल का नाम छोड़ करके आया हूं। मुसलमानों ईमान है ऐसा कि घरों के अंदर ईमान अल्लाह और उसके रसूल का नाम छोड़ दो, ये ईमान होना चाहिए। आज अलमिया ये ज़कात नहीं निकल रही है तो अल्लाह और उसके रसूल का नाम कैसे छोड़ेंगे, ज़कात नहीं निकले जो फर्ज है जिसके बारे में इतनी सख्त वईदें आई वो नहीं निकल रही है तो इंफाक फी सबीलिल्लाह क्या करेंगे, आम सदका क्या करेंगे, ज़कात अलग चीज है, इंफाक फी सबीलिल्लाह अलग है, सदकतुल फित्र अलग है, तीनों तीन चीजें तीन इबादतें हैं और तीन की कंडीशन अलग है, तीनों के मसरफ अलग हैं और तीनों के जो शराइत है आदाब हैं सब कुछ अलग है। बहुत कुर्बानियों के बाद आदमी को शोहरत दवाम हासिल होती है, बहुत कुर्बानियां देनी पड़ती हैं तब आदमी को शोहरत दवाम हासिल होती है, ऐसे उंगली कटा करके शोहरत नहीं मिलती है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु आज उनका नाम लेते हैं तो सिर्फ अबू बकर नहीं कहते रजी अल्लाह अन्हु कहते, क्यों, अल्लाह उनसे राजी हो गए, वो अल्लाह से राजी हो गए, वजह क्या है, उन्होंने माल से मोहब्बत नहीं की, अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत की। आज मुसलमानों तक की माल से मोहब्बत है और अल्लाह उसके रसूल से काम चलाओ मोहब्बत है, जब जरूरत पड़ती है तो अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत का दम भर लेते हैं, जरूरत खत्म मोहब्बत खत्म, यह है मुसलमानों की हालत। तो अल्लाह की मदद कैसे आएगी, अल्लाह की नुसरत कैसे आएगी, आप मंजरनामे दुनिया के नक्शे पर अपना वजूद देखिए, अपनी हालत देखिए क्या हालत है, माल से मोहब्बत है, दुनिया से मोहब्बत है, अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत नहीं है, इस वजह से ये हमारी दुर्गत बनी हुई है। कुछ लोग दुनिया में सिर्फ अपने लिए जीते हैं और कुछ लोग हैं जो सिर्फ खाने के लिए जीते हैं और कुछ लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ कमाने के लिए जीते हैं, सिर्फ दुनिया में कमाना है, दीन क्या है, आखिरत क्या है, मरना क्या है, जीना कुछ नहीं, सिर्फ पैसा आना चाहिए, कुछ लोग सिर्फ पैसा कमाने के लिए जीते हैं और कुछ लोग शोहरत और नामोरे के लिए जीते हैं, और कुछ अल्लाह के ऐसे बंदे हैं जो अल्लाह और उसके रसूल के लिए जीते हैं, ये सहाबे किराम जो अल्लाह और उसके रसूल के लिए जीते थे, और उसी गज़वे के मौके से हजरत उस्मान भी आ रहे हैं और आकर के कहा अल्लाह के रसूल ये लीजिए 100 ऊंट में अल्लाह की राह में दे रहा हूं, 100 ऊंट दे रहे, फिर बैठे कुछ सोचा फिर गए, फिर आए कहा अल्लाह के रसूल ये लीजिए फिर 100 ऊंट, फिर आए फिर 100 ऊंट दिया, 300 ऊंट। यहां आलम यह है कि एक कुर्बानी का बकरा आदमी किसी अपने गरीब रिश्तेदार को नहीं दे सकता है, खुद 4 करेगा 10 करेगा, पैसा है दौलत है लेकिन गरीब मुसलमान है रिश्तेदार है फकीर है उसके यहां एक बकरा नहीं दे सकता है, ये ईमान है मुसलमानों का। अरे अल्लाह के बंदो जिसका कुर्बानी नहीं हो रही उसका एक बकरा दे दो, वो भी बेचारा कम से कम कुशादगी और फरावानी के साथ खा ले पी ले, उसके बच्चे भी खुश हो जाए, और बच्चों को गोश्त खाने की फिक्र नहीं होती, उतना खुशी नहीं होती, घर में कुर्बानी की खुशी से बढ़कर के कोई खुशी नहीं होती। यहाँ एक बकरा नहीं देते हैं, खुद 10 करेंगे 18 करेंगे नाम के लिए, मैं देखो 50,000 का बकरा लेकर के आया, 60,000 का बकरा लेकर के आया, उस्मान गरीब को देख रहे 300 ऊंट अगर ला करके खड़ा कर दिया जाए पूरे बुढ़धल्ली के अंदर कहीं जगह नहीं मिलेगी खड़ा करने की, ये ला करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश कर दिया, आकर के बैठ गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दामाद को अल्लाह की राह में खर्च होता हुआ करते हुए देखा, मारे खुशी से आपका चेहरा टिमटिमा रहा है, इसका मतलब जब बेटा खर्च करे अल्लाह की राह में तो बाप को खुश होना चाहिए। यहां आलम यह है, बाप लोग कहते हैं बोले साहब ऐसी तकलीफ क्यों करते हो, बच्चे आकर के तंग करते हैं कि पैसा दीजिए मस्जिद में देना है, ये ईमान है मुसलमानों का, अल्लाह ऐसे नौजवानों को कि उस उनके ईमान को मजबूत और मुस्तहकम करे
कम से कम नौजवान ईमान की खातिर तो आपसे पैसे का मुतालबा कर रहे हैं। बाज नौजवान तो ऐसे हैं जो गलत राहों पर पैसे खर्च करते हैं। खुश होना चाहिए, बजाय खुशी के उनको तकलीफ होती है कि बच्चे पैसा मांग रहे हैं मस्जिद में देने के लिए। ये ईमान है मुसलमानों का। रसूलुल्लाह का चेहरा मारे खुशी से चिमचिमा रहा है। हजरत उस्मान आए, बैठ गए, चुपके से एक थैली निकाली और थैली अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको भी रख लीजिए। अरे उस्मान इसमें क्या है? कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें 1,000 दीनार है। दीनार सोने के सिक्के हैं इसके अंदर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये देखा कि इस थैली के अंदर 1,000 सोने के दीनार है, सिक्के हैं, मारे खुशी से कहा कि अल्लाह मैं उस्मान से राजी हो गया हूं, तू भी मेरे उस्मान से राजी हो जा। अल्लाह मेरा उस्मान आज से जो कुछ भी करेगा इसका मुआखजा नहीं करना, इसकी गिरफ्त नहीं करना। ये उस्मान है। अल्लाह की राह कितना दे रहे हैं कैलकुलेट कीजिए, कैलकुलेशन कीजिए, करोड़ों में आएगा। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा को देख लीजिए, रमजान का महीना है, रोजे से है। खादिमा से पूछा इफ्तार करने के लिए कुछ है? खादिमा ने कहा उम्मुल मोमिनीन एक सूखी रोटी है। कहा ठीक है कोई बात, उसी से इफ्तार हो जाएगा। इतने में एक साइल आया, कहा अल्लाह के नाम पर कुछ दिया जाए। उम्मुल मोमिनीन ने खादिमा से कहा वो सूखी रोटी लेकर दिया जाए, साइल को दे दी जाए। उम्मुल मोमिनीन आप इफ्तार कैसे करेंगी? कहा मैं इफ्तार बाद में करूंगी, पानी से कर लूंगी, मगर साइल को खाली वापस लौटाना अच्छा नहीं है। यही उम्मुल मोमिनीन, यही आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा है। रमजान ही का महीना है, रोजे से है। अभी पैसा नहीं था, सूखी रोटी थी। अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने 1,00,000 दिरहम भेजा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा के पास। सुबह के वक्त 1,00,000 दिरहम भेजा और शाम होते होते 1,00,000 दिरहम अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। सुबह से शाम तक 1,00,000 दिरहम अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। अंदाजा कीजिए। खादिमा ने कहा उम्मुल मोमिनीन आप 1 दिरहम तो बचा लेती, मार्केट से गोश्त आ जाता, कुछ खाना पीना हो जाता। कहा पहले बताना चाहिए था, अब जब मैंने खर्च कर दिया तब बता रही हो। ये ईमान है मुसलमानों, सहाबा और साबिहात का। आज हमारा ईमान कैसा है? हम ज़कात नहीं निकालने और ना निकालने, बारिश नहीं हो रही है, दुआओं पे दुआएं हो रही है, नमाजों पे नमाजें हो रही है, बारिश क्यों नहीं हो रही है? वलम यमनउ ज़कात अमवालिहिम। जब लोग ज़कात निकालने से रुक जाए तो अल्लाह बारिश को रोक लेता है, बारिश रोक लेता है, बारिश का कतरा नाज़िल नहीं करता है। और आगे क्या फरमा, वलौलल बहाइम, अगर जानवर ना होते, चौपाए ना होते, चरिंद और परिंद ना होते, लम युमथिरु, ते कतरा भी कतरे के लिए तुम तरस जाते। ये तो इन जानवरों का एहसान है, इन हशरातुल अर्ज का एहसान है कि अल्लाह कभी कभार पानी नाजिल कर देता है। वरना हमारे अमाल, हमारे ईमान ऐसे नहीं है कि पानी नाजिल करे अल्लाह, उसके बावजूद भी मुसलमान अल्लाह की राह में खर्च नहीं कर रहे। मुसलमानों की तमाम जिंदगी के शोबे अपनी असली हालत से बिल्कुल फिर गए हैं। तौहीद हो, नमाज हो, ज़कात हो, कोई भी शोबा अपनी असली हालत पर बाकी नहीं है। निजाम ज़कात खिलाफत अब्बासिया तक अपने असली शक्ल में मौजूद था, लेकिन तातारियों के हमले के बाद जब से ये निजाम बिखरा है आज तक उम्मत मुसलमान इस निजाम को संभाल नहीं सकी है। जरूरत इस बात की है कि इस निजाम को संभालने वाले लोग पैदा हों, आगे बढ़े और इस निजाम को संभालें। हुकूमती सतह पर अगर नहीं हो रहा है तो माशरे की सतह पर, सोसाइटी की सतह पर इसको अंजाम देना चाहिए। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने एक बड़ी हैरत से बात कही है कि जिस कौम के अंदर ज़कात जैसा निजाम हो उस कौम के अंदर इतने भिखमंगने पैदा हो जाएं, ये शर्म की बात है, शर्म की बात है। जिस कौम के अंदर ज़कात का निजाम हो, जिस कौम के अंदर इंफाक फी सबीलल्लाह का निजाम हो, जिस कौम के अंदर सदकतुल फित्र फितराना का निजाम हो, उस कौम के अंदर इतने भिखमंगने पैदा हो जाए, ये शर्म नहीं है, ये कलंक है हमारे और आपके दामन पर। और फिक्र करने की जरूरत है। लेकिन हम सिर्फ दुनिया के पीछे पड़े हुए हैं, दीन को बचाने के लिए, दीन की इमारत को कायम रखने के लिए हमें कोई फिक्र नहीं है। सवाल यह है कि ज़कात किसको देना है, कब देना है, सदकतुल फित्र किसे कहते हैं, इन्फाक फी सबीलिल्लाह किसे कहते हैं। ये तीन इबादतें हैं, तीनों अलग अलग। ज़कात
ये हर साहबे निसाब आदमी के ऊपर फर्ज है। साल में इसका सिर्फ एक मर्तबा दरवाजा खुलता है, एक मर्तबा शर्तों के साथ जब निसाब को पहुंच जाए और उस माल पर, उस दौलत पर, उस सोने चांदी और जेवरात पर जब साल गुजर जाए तब फर्ज है, उससे पहले नहीं है। निसाब क्या है? 85 ग्राम सोना हो या उससे ज्यादा हो, चांदी 595 ग्राम तकरीबन 600 ग्राम चांदी हो या उसके बकदर पैसा हो तो और उस पर एक साल गुजर चुका हो तो आपको जकात निकालनी है। कंडीशन के साथ ये जकात का मसरफ है, ये जकात की शर्त है, इसका निसाब है। और कहां खर्च करनी है? अल्लाह तबारक व तआला ने इसके 8 मसारी बयान किए। इन्नमा सदका, तो देखो इन्नमा आ रहा है सिर्फ और सिर्फ, और लिल फुकरा, ये जो लाम है ना लिल फुकरा, ये लाम ये तमलीक के लिए है। बताओ आपको ये लाम तमलीक के लिए है या ऐसी हर जगह अरे गहरे जगहों पर इसको खर्च नहीं किया जा सकता है? मालिक बनाना है, जहां पर जिसको दे रहे हैं आप उसको, उसको मालिक बनाना है। लिल फुकरा ही है। अरबी आती हो तो ना बोले, लेकिन अरबी ही नहीं आती, बस तर्जमे से तकरीरें हो रही है, तर्जमे से तकरीरें हो रही है और हवाई फायरिंग होती है, यहां खर्च करो वहां खर्च करो, लोग खून पसीना बहा करके आते हैं। अरे खून पसीना बहा करके आते हैं तो किसमें हमारा क्या कसूर है? शरीयत का क्या कसूर है? शरीयत का क्या कसूर है? शरीयत ने ये निजाम तो नहीं बनाया है, ये निजाम हमारा, हमने और आपने बनाया है इस निजाम को। इन्नम सदकातु लिल फुकरा वल मसाकीन, ये जो जकात है इसके 8 मसारिफ हैं। ये 8 मसारिफ क्या है? सबसे पहला मसरफ फकीर है, लिल फुकरा वल मसाकीन। फकीर, फकीर किसको बोलते हैं? जिसके पास माल ना हो। अल्लज़ी ला माला लहू, माल ना हो। माल ना होने का मतलब उसके पास आमदनी और कमाई के जराए ना हो, वो फकीर, मिस्कीन। जिसके पास कमाई और आमदनी के जराए तो हो मगर पूरा ना पड़ता, वो मिस्कीन है। काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है, मजदूरी कर रहा है, लेकिन उसकी जरूरत पूरी नहीं हो रही, किराया घर का नहीं दे पा रहा है, बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहा है, दवाई और इलाज नहीं करवा पा रहा है, मिस्कीन है वो। ये दो अहम और खास मसरफ है, सबसे पहले यही मुस्तहिक है, इसी वजह से अल्लाह ने सबसे पहले इन्हीं का तस्करा किया। इन्नमा सदकातु लिल फुकरा वल मसाकीन, समाज के अंदर जितने भी फकीर हैं, जितने भी किराएदार लोग किराया नहीं अदा कर पा रहे, दवाई और इलाज नहीं करवा पा रहे हैं, बच्चों की तालीम नहीं पढ़वा पा रहे हैं, सबसे पहले यही दो लोग हैं, इन पर अपनी जकात खर्च करो। उसके बाद वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफति कुलूबहुम, हुकूमती सतह पर जो कारिंदे आ रहे हैं, जो जकात वसूलने वाले आ रहे हैं, जकात की माल से उनको तनख्वाह दी जाए, परसेंटेज नहीं, 50%, 60%, 80%, ये जो मुचन्निदी आ रहे हैं ये परसेंटेज पे काम कर रहे हैं, तनख्वाह दी जाए इनको, कुरान बोल रहा है। वल आमिलीन अलैहा, परसेंटेज पे काम नहीं करना है, तनख्वाह के ऊपर काम कर, कोई तनख्वाह पे काम करता है? ये जो चंदे वाले आ रहे हैं सब उसके सब परसेंट, और कोई जो जितना बड़ा मुचन्निद होता है, जितना बड़ा चर्ब जबान होता है, चंदा वसूलने में माहिर होता है, जिसके असर और रसूख ज्यादा होते हैं, उतना ज्यादा परसेंटेज लेता है वो, अंदाजा है आपको? तो वला मिली ना लिया, हुकूमती सतह पर जो कारिंदे आ रहे हैं, जो जकात वसूल रहे हैं, उनको तनख्वाह दी जाए इसी जकात से, ये तीसरा मसरफ है। और والعاملين عليها والمؤلفة تأليف قلب, कुछ लोग अभी नए नए मुसलमान हुए हैं, उनके ईमान को मजबूत बनाने के लिए, उनकी मदद करने के लिए ज़कात उनको दिया जाए, या जो लोग अभी इस्लाम के करीब हो रहे हैं, इस्लाम की तरफ मायल हो रहे हैं, उनको ज़कात का पैसा अदा किया जाए, ताकि वो लोग जरा इस्लाम के करीब आ जाए, इस्लाम में दाखिल हो जाए। والمؤلفة قلوب, ये चार मसरफ, पहले इन चारों में खर्च करो, अगर बच जाए तो फिर उसके बाद क्या है? वह फिर रिकाब वलगारिलीन, कैदी हैं, आजाद कर दिया जाए। बहुत सारे मुस्लिम नौजवान बेकसूर हैं, जेलों के अंदर ठूस दिए गए हैं, मुस्लिम होने के नाते, ईमान के नाते, उनके रिहाई के लिए, उनको आजादी दिलाने के लिए ज़कात का पैसा खर्च किया जाए। वलगारिलीन, कोई कर्जदार आदमी, कोई मुसलमान है, कर्ज में डूबा हुआ है, ज़कात के पैसे से उसका कर्ज अदा किया जाए। वफी सबीलिल्लाह, देखो ये फी सबीलिल्लाह है, ये अल्लाह का रास्ता है। और मुसलमानों, आपको गलत फहमियां होती हैं, उलमा बोलते हैं फी सबीलिल्लाह मदरसा है, कतार नहीं है,
नोट कर लीजिए, तमाम मुफस्सिरीन का, तमाम मौर्रिखीन का, तमाम अइम्मा आलम का, तमाम फुकहाए एजाज का इस बात पर मुत्तफका फैसला है, मुत्तफका फैसला है कि फी सबीलिल्लाह से मुराद मदरसा नहीं है, फी सबीलिल्लाह से मुराद किताल फी जिहाद फी सबीलिल्लाह है, किताल फी सबीलिल्लाह है। लेकिन लोग पेट के नाते बोलते हैं मदरसे को दो, परसेंटेज मिल रहा है, कमाई हो रही है, धंधा है, धंधा फी सबीलिल्लाह। बता रहा हूं तमाम मुफस्सिरीन, जितने भी मुफस्सिर हैं, जितने भी मौर्रिख हैं, जितने भी मुहद्दिस हैं, जितने भी फुकहा हैं, सब कह रहे हैं, अल्लामा अल्बानी कह रहे हैं, अल्लामा इब्ने बास कह रहे हैं, इस वक्त के जो सऊदी उलमा के जो किबार हैं शेख सालेह अल फौज़ान रहमत, वो कह रहे हैं कि फी सबीलिल्लाह से मुराद जिहाद फी सबीलिल्लाह है। मेरी बात, मेरी अपनी कोई बात नहीं है, फी सबीलिल्लाह से मुराद जिहाद फी सबीलिल्लाह है। और अगर फी सबीलिल्लाह से मुराद अल्लाह का रास्ता मान लिया जाए तो अल्लाह के रास्ते में फकीर भी आता है, मिस्कीन भी आता है, सब आते हैं। तो अल्लाह तबारक तआला फकीर मिस्कीन का तज़किरा करने की क्या जरूरत थी, कुरान कोई जायद बात नहीं करता है। ये लोगों के अपने चोंचले हैं, फी सबीलिल्लाह से मुराद, और वो बिनिस सबील, आठवां मसरफ रास्ते का मुसाफिर है, कोई मुसाफिर है, उसका बटुआ किसी ने चोरी कर लिया, परेशान हो गया, कोई हादसा पेश आ गया, तो जकात के पैसे से उसकी मदद की जाए। ये आठ मसारिफ हैं, इन मसारिफ के अलावा जकात का पैसा कहीं किसी और मसरफ में खर्च करना जायज नहीं है, जायज नहीं है। ये मेरा कौल नहीं है, ये अल्लाह और उसके रसूल, कुरान की बात है, हदीस की बात है, मैं सिर्फ तर्जमा नहीं कर रहा हूं, जबान मेरी है, अल्फाज अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। ये जकात का मामला है। सदकतुल फित्र, जो शव्वाल का चांद देखने के बाद निकाला जाता है, दो तीन दिन पहले भी आप दे सकते हैं, फरवर, टाइम बहुत ज्यादा हो रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, फरवर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फित्र यानी फितराना जो ईद का चांद देखने के बाद निकाला जाता है, दो दिन तीन दिन पहले भी आप निकाल सकते हैं, अफजल यह है कि नमाज ईद से निकलने से पहले आप उसको अदा कर लें। साम मिन तमरिन औ साम मिन शईर, खाने की खुराक की जो चीजें हैं, चाहे जौ हो, खजूर हो, हम लोग आटा रोटी चावल खाते हैं तो गल्ला वगैरह आटा निकाल सकते हैं, चावल निकाल सकते हैं, रोटी क्या कहते हैं गेहूं निकाल सकते हैं, ये तमाम चीजें निकाल, पैसा निकालना बिल्कुल जायज नहीं। सदकतुल फित्र जो है फितराना, पैसा निकालना बिल्कुल जायज नहीं है, याद कर लीजिए। वक्त से पहले दो तीन दिन पहले दे सकते हैं, अफजल तरीका नमाज की अदायगी से पहले पहले निकलने से पहले पहले दे सकते हैं। और एक है इन्फाक फी सबीलिल्लाह, ये आम है, इसके लिए कोई शर्त नहीं है, कोई कैद नहीं है, कोई निसाब नहीं है, साल भर इसका दरवाजा खुला रहता है, साल के 12 महीने जब आप चाहें, जिस वक्त चाहें, जैसे चाहें, जितना चाहें। जकात में 2.5% है, सदकतुल फित्र में 2.5 किलो है, लेकिन इन्फाक फी सबीलिल्लाह में आपके ईमान और आपके अल्लाह से मोहब्बत कितनी है उस पर डिपेंड करता है। आप कितना निकालते हो, कितना अल्लाह के रास्ते में देते हो, 10% देते हो, 50% देते हो, 80% देते हो, कितना देते हो इन्फाक फी सबीलिल्लाह, ये आपके ऊपर, आपके ईमान, आपके तकवे और आपसे आपकी मोहब्बत अल्लाह से कितनी है ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। लिहाजा इन्फाक फी सबीलिल्लाह का दरवाजा साल के 12 महीने खुला हुआ है। ज़कात साल में 1 मरतबा देना है, शर्त के साथ, निसाब को पहुंचाओ, साल उस पर मुतय्यन गुजर चुका हो। और ज़कातुल फितराना ये शव्वाल का चांद देखने के बाद। ये चंद सरसरी बातें थी, वक्त बहुत ज्यादा हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। पूरी तकरीर का खुलासा ये है कि ज़कात, वो लोग जो ज़कात निकालने के हकदार हैं, जो निसाब को पहुंच चुके हैं जिनका माल, वो अल्लाह के लिए, अल्लाह की राह में फौरी तौर पर वो ज़कात निकालें। और ज़कात के लिए सिर्फ रमजान मुबारक का महीना खास नहीं है, जब साल पूरा हो जाए, नसाब पूरा हो जाए तब निकालना, रमजान उसके लिए कोई अहम नहीं है। और अगर किसी आदमी का ज़कात निकल रही है शाबान में या रजब में और वो रमजान तक के लिए कर रहा है, लेट कर रहा है, तो मुजरिम है, बहुत बड़ा गुनहगार है, इसलिए वो दूसरों का हक है, दूसरों के हुकूक अदा करने और ताखिर क्यों कर रहा है, मुजरिम है वो। लेकिन अगर किसी का शव्वाल में हो रहा है, साल पूरा हो रहा है, रमजान में निकाल दे, अच्छी बात है, किसी का हक वक्त से पहले दे दे तो अच्छी बात है। तो ज़कात वक्त पर निकाल दी जाए, उसके जो मुस्तहिक़ीन हैं, जो सबसे पहले समाज के जो फ़क़रा और मसाकीन है उनको दिया जाए, और इसमें आप ही के फायदा है, इसमें समाज के अंदर से
फकीरी खत्म होगी, गरीबी खत्म होगी, कोई पूछेगा आपसे कहा, चोरी खत्म होगी, डाका खत्म होगा कम समाज के अंदर से, वो आप पा रहते हो फला, वो फला जहां चोरी होती है, जहां चोर रहता है, इस आप क्या इज्जत रहेगी आपकी, क्या इज्जत रह गई। लेकिन अगर आप समाज के अंदर ज़कात निकालते हो फकीरों को, मिस्कीनों को, जो उसके मुस्तहिक उसको देते हो, तो फिर कहा माशाल्लाह फला इलाके में फला है जो है जगह में रहते हैं आप माशाल्लाह। और सुनो मुसलमानों, अल्लाह एक बात कहता है, वकाल अल्लाह इन्नी माकुम लैन अकमतुमुस्सलात वआतैतुमुस्सका, कि अगर तुमने नमाज पढ़ी और ज़कात निकाला, जो जिस तरह नमाज जमात के साथ है ऐसी ज़कात भी जमाती सतह पर होना चाहिए। फायदा क्या होगा, अल्लाह करम मैं तुम्हारे साथ हूं, नमाज तुम जमात के साथ पढ़ो, ज़कात जमाती सतह पर निकाल रहे हो, तो अल्लाह कह रहा है वकाल अल्लाह इन्नी माकुम मैं तुम्हारे साथ हूं। और जब अल्लाह तुम्हारे साथ हो, समाज के अंदर आप कभी किसी मुसीबत में फंस जाए, कभी कोई हादसे में फंस जाए, किसी परेशानी में, पूरा समाज आपके साथ खड़ा रहेगा, पूरा अल्लाह समाज वालों के दिलों में रहम डाल देगा, इसलिए अल्लाह करम मैं तुम्हारे साथ। लेकिन अगर आप समाज में ज़कात नहीं दे रहे हो, पीर घाट भेज रहे हो, आपके ऊपर खुदा ना करे, अल्लाह ना करे कोई मुसीबत आ जाए, कोई परेशानी आफत आ जाए, तो इस समाज के लोग आपको धुत्कार देंगे। जब पैसा था, जब दौलत थी, जब निकालते थे तो फला फला जगह भेजते थे, समाज वालों का, मुआशरे वालों का कोई ख्याल नहीं किया है। आज मरो, यही समाज के लोग धुत्कार देंगे। लिहाजा इसमें आप ही का फायदा है, तो अल्लाह का साथ मिल जाएगा। और आगे अल्लाह फरमा रहा है, मैं तुम्हारे गुनाहों को बख्श दूंगा, मैं तुम्हें जन्नत दे दूंगा। लेकिन ये सब चीजें किसके लिए हैं, जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, जो जन्नत चाहते हैं, उनके लिए है। और इंफाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जो खर्च है, सबसे बेहतरीन मसरफ मस्जिद है। मस्जिद से बेहतर कोई मसरफ नहीं है। दूसरा मसरफ मदरसा है, दीन की तालीम। जो आम जो सदकात हैं, उसका सबसे बेहतरीन मकसद मसरफ जो है वो मस्जिद है। ये मुसलमानों, आपका इमाम आपसे ऐलान कर रहा है, आपसे दरख्वास्त कर रहा है, ये मस्जिद का तामीरी और तौसी काम चल रहा है। आप अल्लाह के लिए इस रमजान मुबारक के पाक और मुकद्दस महीने के अंदर जितना जो कुछ हो सके, दामे दिरमे सुखने, आप अल्लाह के लिए इस मस्जिद की तामीर में अपना हिस्सा बनाएं। अल्लाह के यहां एक आलीशान घर बनाने और पाने की गारंटी हासिल करें। आपका इमाम कह रहा है जो कुछ हो सके, जितना हो सके, तामीरी काम शुरू है अल्हम्दुलिल्लाह। और आप लोगों के ताउन का इंतजार है, आप दिल खोल करके ताउन कीजिए, ताकि ये तामीरी और तौसी काम जल्द अज जल्द पाए तकमील को पहुंचाए। आपके बच्चे, आने वाली नस्लें इससे फायदा उठाएं। ये चंद बातें थी ज़कात, इन्फाक और सदक़तुल फ़ित्र के ताल्लुक से। आज वक्त ज़्यादा हो गया है, इसके लिए माजरत चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए, ज़कात को समझने और सही जगह पर खर्च करने, इन्फाक फी सबीलिल्लाह को समझने और अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। अक़ूलु लकुम मा तस्मऊन واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم।